ढीला। एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़ो। हल्का सा टिल्ट कर दो, रिलैक्स द शोल्डर, ढीला छोड़ना। एक लंबा सांस लेते, छोड़ दो ढीला, ऐसे गिर जाओ मेरी तरफ, ढीला, थोड़ा नीचे हो जाओ, बिल्कुल ढीला छोड़िएगा, ऐसे। वेरी गुड, बस बस अल्लाह मतलब। बेंच नहीं पकड़नी चाहिए, हाथ उठाओ। लंबा सांस। अब कंधा ढीला छोड़ो, यहाँ फोकस रखो। आप नहीं हिलाएंगे, मुझे कोई हेल्प नहीं चाहिए आपकी, बस रिलैक्स होकर लेटो। ढीला ढीला, लंबा सांस भरो, कंधा ढीला छोड़ो। लंबा सांस, छोड़िए ढीला, फिर से एक लंबा सांस, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला ढीला, एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर से एक लंबा सांस, छोड़िए, एक लंबा सांस लो, छोड़ दो, ढीला ढीला, ये दुख रहा है आज, ये वाला हिस्सा। हाँ जी। पोस्चर खराब है। हेल्प नहीं करनी मेरी, छोड़ दो ढीला, बस हो गया हो गया। बस एक लंबा सांस, छोड़ो, बस सीधा हो जाओ। कंधा ढीला छोड़ो, लंबा सांस छोड़ दो, बस। क्या हुआ? छोड़ दो लंबा सांस। सर उठाइए थोड़ा सा, एक लंबा सांस, छोड़ दो, ठीक है, छोड़ो छोड़ो, हाथ थोड़ा और टाइट करो, परफेक्ट। एक लंबा सांस, हाँ हाँ, तभी तो लंबा सांस लो, थोड़ा सा अपना नेक उठाना, हल्का सा नेक, लंबा लंबा सांस लो। चोट है? नहीं नहीं, दूध नहीं पीते? दूध नहीं पीता।
यहाँ से पकड़ लो। ढीला छोड़ना है, छोड़ो। यहाँ रख दो, रिलैक्स, ढीला छोड़ दो, ढीला ढीला ढीला। एक लंबा सांस छोड़ो। धीरे छोड़ना, एक लंबा सांस छोड़ो, बस, गुड।